पहुंचाना, आलिंद में उत्पन्न होने वाले विभव को निलय पर पहुंचाना, या कह सकते हो निलय को संकुचित करना। जब इस पर विभव उत्पन्न, देखो यहाँ पर अगर कोई लहर उत्पन्न होगी इस दीवार पर उत्पन्न हो जाएगी, और दीवार से सटा हुआ ये ए बी नोड है, यहाँ पर भी उत्पन्न होगी। अब इससे वाले ये रस्सी के जरिए निलय भी जुड़ा हुआ है, रस्सी के जरिए निलय भी, जब ये हिलेगा तो ये वाला हिज फाइबर भी क्या हो जाएगा, हिल जाएगा। जब ये भी हिल जाएगा इधर इन आलिंदों को भी क्या करेगा, एक साथ हिलाने लगेगा, तो ये संकुचित हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, संकुचित। याद रखिएगा दोनों आलिंद में जो रुधिर होता है एक साथ आता है, और दोनों निलय से रुधिर एक साथ जाता है। देखिए